दोस्तों ये बूढ़ी दादी घर का पूरा काम करने के बाद एक टूटी सी शीशा लेकर बालों को बनाने में बैठ जाती है और तभी पीछे से ये सब देखकर दादी के छोटे बेटे शीशे को लेकर बाहर फेंक देती है और तभी दादी के बड़े बेटे ये सब देखकर जल्दी से चले जाते हैं अपने माँ के लिए एक नया शीशा बनाने के लिए। दोस्तों ये बंदा अपने माँ के लिए लास्ट में जो कर दिखाती है उसे देखकर आप ही हैरानी हो जाओगे। बट वीडियो को और आगे देखने से पहले यदि आप एक गधे नहीं हो तो इस शॉर्ट को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। लाइक और सब्सक्राइब वही लोग करेंगे जो एक इंसान है, गधे नहीं। और कमेंट में बताओ अपने फोन में कितने % बैटरी। दोस्तों ये बंदा अपने माँ के लिए लकड़ी की मदद से एक नया शीशे को बना के तैयार कर देती है और नया शीशा देखकर दादी भी बहुत खुश हो जाती है।